हाथी का बच्चा जा रहा था। शेर उसका शिकार करने के लिए दौड़ता है। Nope. अब देख तू गया बेटा। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। शेर किसी तरह से पत्थर हटाता है। हाथी फिर से शेर को दांत देता है। ये कहाँ फंस गया भाई मैं? ओए मम्मी रे! हाथी एक जगह पर बैठ जाता है। शेर पीछे से आता है। तेरी बहन को भारी मिस्टेक हो गया सर। भैंसा भी शेर को मारता है तो वो हाथी के पास गिरता है। शेर कहता है, मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। हाथी आराम से जा रहा था। शेर हाथी के ऊपर पत्थर गिराने की कोशिश करता है। हाथी का बच्चा बच जाता है। शेर नीचे गिर जाता है। गेंडा शेर के पास आकर कहता है, शेर वहाँ से चला जाता है। तभी उसको कुछ शक होता है। शेर पीछे मुड़ कर कहता है, इतना कहकर भागता है। शेर गेंडा से बचने के लिए पहाड़ पर चढ़ जाता है। शेर पहाड़ पर से दूसरी तरफ चला जाता है। वो जा रहा था, उसके आगे एक गोला आता है, लेकिन ये सब गेंडे ने किया था। गेंडा गोले को खेलता हुआ शेर के पास लाकर रख देता है। अरे क्या करूं मैं इसका? क्या करूं इसका? क्या करूं? मार भी नहीं सकता। शेर इस बार हवा में ही पैर चलाता है। गेंडा तुरंत दौड़कर देखने जाता है। गेंडा तुरंत वापस आकर शेर से कहता है, भारी मिस्टेक हो गया सर। दोस्तों दूसरा पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक कर देना। कछुआ शेर की तरफ देखकर कहता है, तू है कौन रे? भारी मिस्टेक हो गया सर। शेर भी कछुआ से कहता है, रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं। चीता कछुआ को लेकर भागता है। वो थोड़ा रुककर आराम करने लगता है। वो पीछे देखकर फिर भागता है। शेर चीता को देख रहा था। वो तुरंत चीता के पीछे जाता है। इधर चीता भी बहुत थक चुका था। शेर पीछे से आकर कहता है, कछुआ खिसकता हुआ जा रहा था। दोनों उसके पीछे भागते हैं। खत्म, बाय बाय, टाटा। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? दोनों पेड़ को हिलाते हैं। कछुआ उछलकर दूर गिरता है। शेर चीता की पूंछ पकड़े था। अरे रुक जा के नागमणि लेके जाना पूरी। कछुआ फिर से घास खाने लगता है। तब तक शेर भी आ जाता है। कछुआ चीता की पूंछ में काट लेता है। बाप रे! इस सुअर को मक्खियां काटती हैं, इसलिए ये खुजलाने के लिए परेशान है। अब ये सुअर खुजलाने के लिए शेर पास आ जाता है। अब ये कौन है बे? मामो तेरा बहन के 14 महावीर वाला, तेरा मैया के 14 वाला। शेर सुअर को मारने के लिए दौड़ता है। शेर वापस आकर देखता है तो सुअर खुजा रहा था। सुअर जैसे ही खुजाकर जाता है, शेर तुरंत पकड़कर कहता है, मक्खियां शेर को भी काटने लगती हैं। वो भी खुजाने लगता है। अरे दादा रे! मुन्ना है, मुन्ना। दोनों दौड़ते हुए भैंसा के पास आ जाते हैं। दोनों भैंसा के चारों तरफ घूमने लगते हैं। दोनों अपनी पीठ भैंसा के सिंग में खुजाने लगते हैं। मक्खियां भैंसा को भी काटने लगती हैं। तेरी बहन को ये कौवा तो कांड कर रहा है। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना।